हेलो दोस्तों, तुलसी टेक्निकल में आप लोगों का एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा अदरक के फ़ायदे। अदरक को किस प्रकार खाने से आपके शरीर में फ़ायदे पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे। दोस्तों, चलते हैं अदरक के फ़ायदे। अगर आपको भूख नहीं लगती तो अदरक कमाल का असर दिखाएगा। अदरक को बारीक काट कर उसमें थोड़ा सा नमक मिला दे और रोज़ एक बार लगातार 1 सप्ताह तक थोड़ा थोड़ा खाए। आपका पेट भी साफ होगा और भूख भी लगेगी। दोस्तों, दूसरा उपाय बताऊंगा। अदरक का नियमित सेवन माइग्रेन के दर्द को कम करता है। दोस्तों, अगर आपको दर्द हो रहा है तो माइग्रेन में जो दर्द होता है वह कम हो जाएगा। अदरक के नियमित सेवन से माइग्रेन के दर्द कम करता है। तीसरा, पीरियड के दौरान पेट में होने वाली ऐंठन में ब्राउन शुगर और अदरक की चाय पीने से आराम मिलता है। और बताऊंगा मैं आपको, यह लूज मोशन के दौरान होने वाली नोजिया भी लाभप्रद है। अदरक एक बेहतरीन दर्दनाशक है। अदरक का नियमित सेवन से खांसी, जुकाम, बुखार, सिर दर्द में इसका सेवन करने से तुरंत आराम मिलता है। त्वचा को खूबसूरत और चमकदार बनाना चाहते हैं तो रोज सुबह सुबह खाली पेट अदरक का एक छोटा टुकड़ा गुनगुने पानी के साथ खाएं। इससे आपकी त्वचा निखर उठेगी तथा चमक उठेगी। दोस्तों, कब्ज से परेशान हैं तो अजवाइन और नींबू के रस में थोड़ा नमक मिला ले, उसमें अदरक मिलाकर खाए, काफ़ी लाभ होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरा वीडियो आप लोगों तक पहला पहुंचता रहे। देखने के लिए धन्यवाद।